हेलो दोस्तों, सलाम वालेकुम। और क्या हाल चाल है? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। तो आज जो है ना, अभी दोस्तों हमारे पास जो है ना कुछ एचयू वगैरह जो है ना इंस्टॉल हो रहा था। तो मैं सोचा कि आप लोगों को दिखा देता हूँ कि बंदे लोग क्या क्या काम कर रहे हैं और कैसे इसका जो है ना क्या क्या इंस्टॉलेशन हो रहा है। मैं सोचा आप लोग को दिखा देता हूँ।